अस्सलाम वालेकुम अल्लाह पाक दे फजल करम और शुक्र नाल अज दा व्लॉग करदे हां शुरू। मैं हमायूं रहमान चैनल ना हमायूं व्लॉग। अज दा जिहड़ा व्लॉग है वो काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प होने वाला है क्योंकि अज दोस्त मैं बहना उन्हें एक नवी चीज़ आंदी है यार। वीडियो नूं जिहड़ा वेखण तो पहले लाइक और सबसक्राइब लाजमी कर लो क्योंकि तुहाडे दोस्तां दा जिहड़ा प्यार है अलहमदुलिल्लाह वधन लगा क्योंकि जिहड़ा चैनल है वो हुण आहिस्ता आहिस्ता जिहड़ा अलहमदुलिल्लाह अप हो रहा है। अज दी जिहड़ी वीडियो है काफ़ी मज़े वाली होने वाली इस दे नाल जिहड़ा है ना व्लॉग दे नाल जुड़ा रहना है। ज़्यादा आ रही है लगता है ढेर सारे क्या हुआ काफ़ी ज़्यादा सारे हैं। अच्छा कितने दे यानी कि टोटल प्राइस कितने दी है? ग्रीन मुख्तलिफ रेट है। अच्छा जेड़ा है ब्लू दा मुख्तलिफ रेट है। अच्छा ते जेड़ा है ना आखला भी वाइट अच्छा वाइट दा मुख्तलिफ रेट दे हैं। अच्छा वो एक रेट इन्हां दे अंडे जिस तरह अंडे हैं नहीं इन्हां दे? हाँ अंडे हैं हुण अंडे स्टार्ट है ना है। अच्छा अंडे देंदे पे हैं हैचिंग दा जेड़ा ना अज तक के टाइम पीरियड नहीं है इन्हां दा। अच्छा लेकिन अंडे देंदे पे हैं अंडे में अंडे देखने लग गए इन्होंने बाहर हैं ओए चार आई थिंक चार अंडे इहदे विच मतलब मुख्तलिफ बॉक्स दे विच मुख्तलिफ अंडे हैं। अच्छा माइक के वजह डाल रहे हैं। चलो डॉक्टर साहब चलो बाहर चलो। जिस तरह इहदे विच मेल फीमेल दोनों मिक्स दोनों होंदे हैं। अच्छा फीमेल थोड़ी सी अग्रेसिव है। हर बॉक्स के विच अंडे आने स्टार्ट हो गए हैं। वो मार रहे हैं इन्हों ए साडा कैटो है इहदे दा बचपन दे विच छोटे होंदे ना पेरेंट्स ए वेरी गुड या भी बेटा इसको पकड़ो घंटे तो नहीं कर रहा नहीं बचपन दे विच ना इहदे पेरेंट्स ने अच्छा इहदे पैर भी खा ले ओहो ते जेड़े दन्ना इन्हां दे पर अच्छा देख सकते हैं फुल पर भी है हाफ ऑफ पर भी खाते हैं। अच्छा इसका नाम क्या तो रखे बहुत मतलब कटर काटदा चक्की ठीक हो गया चक्की में केम से देंदे ना कटदा है सही हो गया ते ना ही कुछ आखदा है देख सकते हैं। अच्छा सानी नाल बच्चे नाल बड़ा प्यार करता है। एक किस्म का बच्चों का खिलौना है बड़े मजेदार बड़ा मजेदार छोटे छोटे इस तरह जेड़े सारे हैं इस तरह जेड़े के सारे हैं ब्लू कलर दे वाइट वो जेड़ा सफेद कलर दे वो मादा है जेड़ा सफेद है हां बड़ी हां जी वो सब तरह की बड़ी मारता है ओए मार रहे हैं ओए क्या भी नाम करो बेटा ये देखो वो डर है सारे ओ अच्छा फीमेल है मेल दा कोई नहीं है मेल दा मर गया अच्छा एक फीमेल है सही हो गया इसके विच काफी सारे बड़े हैं ना फिर तोते ना दे क्यों जिन्हें है वाइट कलर का चलदा है। अच्छा ये भी फीमेल है इसका भी मेल मेल जो नहीं है आ मर गए। ठीक हो गया बड़े खूबसूरत हैं
ਵੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਿਹੜੇ ਬੜੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਤਕਰੀਬਨ ਬੜਾ ਢੇਰ ਸਾਰਾ ਖਰਚਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸੇਲ ਹੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮੁਨਾਸਿਬ ਕੀਮਤ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ, ਮੁਨਾਸਿਬ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਰੇਟ ਨੇ। ਔਰ इंशाअल्लाह अल्लाह पाक खैर करे ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨਿਕਲੇ ਨੇ ਨਾ, ਇੱਕ ਜੋੜਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਲਵਾਂਗੇ। ਬੜੇ ਹੀ ਪਿਆਰੇ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਆਪਣੇ ਘਰ ਆ ਚੁੱਕੇ ਹੁਣ। ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸਮਾਨ ਜਾਣਾ, ਸਮਾਨ ਜਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਵਾਪਸ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਦੁਬਾਰਾ ਦੁਕਾਨ ਤੇ। ਅੱਜ टाइम है, टाइम तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह सारा फ्री ही गुजरा है। कोई किसी किस्म का काम नहीं, सुकून नाल चल माहौल, सुकून नाल सारा दिन इंटरनेट चलाओ, और किसी किस्म का काम नहीं है। आज नाल जड़ा माशाल्लाह भाई है सामान लैन गए हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? से तबीयत ठीक है? आज कौन नजर कौन आया? अल्लाह तो बंदा बना टाइम ना लांदा, मैं तो सारा दिन तेन वेख वेखते हैं केड़ी गल तुहानू मसरूफियत आ गई है? अच्छा मैंने याद आ गया, मैं जेड़ा कमीज जेड़ा है उधर भी इंजात देना है, कमीज दे लिए दर्जी सामने दुकान है। दर्जी दी जेड़ा काम है माशाल्लाह बड़ा अच्छा करता है, क्योंकि काफ़ी एक्सपीरियंस है। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद जी, ठीक हो? से तबीयत ठीक है? आए हुण मेरा कमीज है इनू जेड़ा शुक्रवार दे मैं तुहानू राती दस गया ਇਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਜ਼ੂ हैं ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਨਾ काफ़ी ਜਿਹੜੇ ਨੇ टाइट हो गए ने अगू इस जगह तो ना ये कपड़ा ਜਿਹੜਾ है ना इन्हां HD करके रखना। ठीक हो गया? ਅੱਜ ਤੁਹਾਡਾ ਵਲੌਗ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਬਣਾ ਰਿਹਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਉਸਤਾਦਾਂ ਨੇ ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਆਈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਵਲੌਗ ਵਿੱਚ ਸਾਹਮਣੇ ਲੈ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਤਾਂ ਬਸ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਵੇਖਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹੁਣ ਵੇਖਸੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ।